Realme Narzo 20 फाइनली ये डिवाइस हमारे पास आ चुका है और एक्चुअली काफ़ी टाइम बाद मैंने Realme का एक फ़ोन परचेज़ किया है। लास्ट टाइम मैंने Realme C3 रिव्यू किया था और आज हमारे पास Realme Narzo 20 है। आज की वीडियो में मैं आपको इसकी कंप्लीट अनबॉक्सिंग और फर्स्ट इंप्रेशंस प्रोवाइड करूंगा। Realme Narzo 20 एक काफ़ी अच्छा डिवाइस है जो कि अपने साथ 6000 mAh की बैटरी लेकर आता है। साथ ही में हम लोगों को ट्रिपल कैमरा सेटअप भी मिलता है और एक पावरफुल MD-G85 Helio प्रोसेसर। एक्चुअली इस फ़ोन में डिस्प्ले और स्टोरेज टाइप अप टू द मार्क नहीं है और बॉक्स के पीछे इन्हें कहीं पर भी मेंशन नहीं किया गया। दिस इज़ बिजनेस। टिपिकल Realme स्टाइलिंग में हमें Narzo 20 का बॉक्स देखने के लिए मिलता है। चलिए जल्दी से इसे ओपन करते हैं। पर्सनली इस डिवाइस के लिए मैं काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड हूँ क्योंकि जिस प्राइस पॉइंट पर ये आता है उसके अकॉर्डिंग ये काफ़ी अच्छे स्पेक्स प्रोवाइड कर रहा है। अभी तक जो अनबॉक्सिंग एक्सपीरियंस है वो काफ़ी अच्छा है क्योंकि बॉक्स अभी काफ़ी सॉलिड फील हो रहा है। काफ़ी बॉक्सेस मैंने देखे हैं जो कि बहुत बेकार फील होते हैं जनरली सैमसंग M सीरीज़ में। सबसे पहले हमें एक पाउच देखने के लिए मिलता है और मेरे अकॉर्डिंग इसके अंदर केस और यूज़र मैनुअल होगा। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो, यहाँ पर सिम इंजेक्टर टूल है और यूज़र मैनुअल है। एक्चुअली इसके अंदर हमें कोई भी केस नहीं दिया गया है। चलिए अब अपना डिवाइस भी हम लोग देख लेते हैं। Realme Narzo 20। तो यहाँ पर हम लोगों को एक टाइप सी केबल देखने के लिए मिलती है। इसकी क्वालिटी काफ़ी अच्छी रहती है। मैंने पहले भी Realme की केबल यूज़ करी है और मुझे कभी भी कोई भी प्रॉब्लम नहीं आई। अगेन मैं ये चीज़ बार बार बोल रहा हूँ, जो अनबॉक्सिंग एक्सपीरियंस है Realme स्मार्टफोन्स का वो काफ़ी अच्छा है। साथ ही में हम लोगों को 18 वॉट का फास्ट चार्जर भी देखने के लिए मिलता है। चार्जर काफ़ी बड़ा है पर हाथ में पकड़ने में काफ़ी लाइट वेट लग रहा है। चलिए इस बॉक्स को हम साइड में रख लेते हैं और अपने फ़ोन को एक बार देख लेते हैं। तो आप लोग देख सकते हैं ये है हमारा Realme Narzo 20। हाथ में पकड़ने में काफ़ी कंफर्टेबल और हैंडी लग रहा है। इसके अंदर 6000 mAh की बैटरी है। तो Narzo 20 का मैं कंप्लीट सेटअप कर चुका हूँ। चलिए मैं आपको सबसे पहले इसका फिजिकल ओवरव्यू देता हूँ। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो ये ट्रिपल कैमरा सेटअप है। एक्चुअली ये देखने में क्वाड कैम सेटअप लगता है और ये है ट्रिपल कैम सेटअप। इसके जस्ट नीचे फिंगरप्रिंट सेंसर है और जो ये ग्रेडियंट है आप इसको फील कर सकते हो, ये मुझे काफ़ी अच्छा लगा। नीचे की तरफ Narzo की ब्रांडिंग है। आई डोंट नो इसको ऐसे क्यों प्लेस किया। अगर इसको ऐसे प्लेस किया होता तो मेरे अकॉर्डिंग वो ज़्यादा अच्छा लगता। अगर मैं बात करूँ बॉटम साइड की तो यहाँ पर स्पीकर ग्रिल है, टाइप सी पोर्ट है और हेडफोन जैक है। राइट हैंड साइड में पावर बटन है और वॉल्यूम लॉकर्स हैं। जो पावर बटन की क्वालिटी है वो इतनी अच्छी नहीं है, ये काफ़ी छोटा है और इतना क्लिकी भी नहीं है। लेफ्ट साइड कम्प्लीटली प्लेन है, बस हमें यहाँ पर सिम ट्रे देखने के लिए मिलती है। मैं काफ़ी सारे डिवाइसेस यूज़ करता हूँ और काफ़ी स्मार्टफोन रिव्यू भी करता हूँ। तो जो मैंने सबसे पहली चीज़ नोटिस करी वो है डिस्प्ले। इसकी डिस्प्ले की क्वालिटी इतनी अच्छी नहीं है। मैंने इसको पहले ही नज़र में देख लिया। ये एक हाई डेफिनेशन डिस्प्ले है और 13,000 रुपये के प्राइस टैग पर Realme को एटलीस्ट फुल HD डिस्प्ले देनी चाहिए थी, पर Realme ने ऐसा कुछ भी नहीं किया है। हाई डेफिनेशन डिस्प्ले है, इस बात से मुझे इतनी प्रॉब्लम नहीं है। इससे ज़्यादा प्रॉब्लम मुझे इस बात से है कि डिस्प्ले बहुत डिम है। अभी आप लोग देख सकते हो 70% से ज़्यादा ब्राइटनेस पर है और फिर भी डिस्प्ले कितनी डिम है। अगर मैं इसे 100% भी कर देता हूँ तो भी आप देख सकते हो ब्राइटनेस ज़्यादा नहीं है। अगर आप इसे सनलाइट के अंदर यूज़ करोगे तो डेफिनेटली आपको टेक्स्ट को पढ़ने में काफ़ी डिफ़िकल्टी आने वाली है। अगर मैं बात करूँ ब्लोटवेयर की तो इसके अंदर हमें कोई ज़्यादा ब्लोटवेयर्स देखने के लिए नहीं मिलते। कोई भी चाइनीज़ एप्लीकेशन नहीं है। वैसे एक्चुअली पूरा स्मार्टफोन ही चाइनीज़ है। चाइनीज़ एप्लीकेशन से मेरा मतलब है कोई ऐसी एप्लीकेशन नहीं है जो आपकी प्राइवेसी के साथ खिलवाड़ करे। कुछ गूगल की प्री इंस्टॉल्ड एप्लीकेशंस हैं और कुछ Realme ने डाल के दी हैं, पर आप लोग उन्हें अनइंस्टॉल कर सकते हो, आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। अगर बात करूँ कैमरा की तो कैमरा की क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। चलिए कुछ फ़ोटोज़ क्लिक कर लेते हैं। ये सबसे पहले ये है 1x, फिर इसके बाद ये है आपका, आप लोग देख सकते हो ये इतने अच्छे से रिस्पॉन्ड नहीं कर रहा है। मैं यहाँ पर वाइड एंगल पे जाना चाह रहा हूँ पर ये अच्छे से काम नहीं कर रहा है। जो UI है वो भी इतनी पॉलिश नहीं है। अगर मैं बात करूँ वाइड एंगल लेंस की तो इसमें आप फोकस कर सकते हो। ये चीज़ मुझे काफ़ी इंटरेस्टिंग लगी। मैंने काफ़ी मिड रेंज डिवाइसेस यूज़ किए हैं और उनके अंदर क्या प्रॉब्लम होती है, हम वाइड एंगल में फोकस नहीं कर सकते, पर इसके अंदर कर सकते हैं। फिर ये है आपका 1x, ये है 2x और ये है 5x। अभी ये कोई भी प्रॉब्लम नहीं दे रहा और मैंने कई बार नोटिस किया है जब मैं स्विच करता हूँ तो ट्रांजिशन इतनी स्मूथ नहीं होती और कई बार स्विच होता ही नहीं है, जैसे कि अभी आप लोग देख सकते हो। तो ये कई बार आपके लिए अनोइंग हो सकता है। अगर मैं बात करूँ सेल्फी कैमरा की तो सेल्फी कैमरा भी अभी काफ़ी अच्छा है। चलिए एक फ़ोटो लेके देख लेते हैं। फ़ोटो में जो डिटेल्स हैं वो तो काफ़ी अच्छी हैं,
पर कलर बैलेंस इतने अच्छे से नहीं किया गया है। कैमरा को मैं कम्प्लीटली टेस्ट करूँगा और फुल रिव्यू के अंदर आपको बताऊँगा। ये फ़ोटो मुझे काफ़ी इंटरेस्टिंग लगी। आप लोग देख सकते हो ये मैंने 5x जूम पर खींची है और फिर भी डिटेल्स काफ़ी अच्छी हैं। तो जो सॉफ्टवेयर प्रोसेसिंग है वो काफ़ी बढ़िया है। MediaTek Helio G85 प्रोसेसर हमें इसके अंदर देखने के लिए मिलता है। इस प्राइस पॉइंट के हिसाब से प्रोसेसर काफ़ी कैपेबल है। आप कोई भी हैवी गेम मीडियम सेटिंग्स पर आराम से प्ले कर सकते हो। और ऑब्वियस सी बात है, अभी मैंने इसको जस्ट बॉक्स में से निकाला है तो अभी तो ये हैंग नहीं होने वाला, काफ़ी अच्छा काम कर रहा है। बस मुझे इसकी डिस्प्ले इतनी अच्छी नहीं लगी और एक जो मुझे प्रॉब्लम आ रही है वो आ रही है मल्टीटास्किंग में। ये डिवाइस बहुत ही बेकार स्टोरेज टाइप के साथ में आता है, जिसकी वजह से अगर आप मल्टीटास्किंग करने की कोशिश करोगे तो आपको थोड़ी दिक्कत हो सकती है। ये चीज़ मुझे काफ़ी अनोइंग लगी। Realme इसको फिक्स कर सकता था, पर कॉस्ट कटिंग करने के लिए Realme ने हमें यहाँ पर eMMC स्टोरेज टाइप प्रोवाइड किया है और उसकी रीड एंड राइट स्पीड थोड़ी कम होती है, इसलिए आपको मल्टीटास्किंग में थोड़ी प्रॉब्लम हो सकती है। तो दोस्तों इतना ही था आज की वीडियो में। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और अगर आपको कंटेंट पसंद आया तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलता हूँ आप लोगों से अगली वीडियो में, तब तक के लिए स्टे टेकी, स्टे कनेक्टेड।